अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, क्या हाल चाल है। उम्मीद करता हूँ सब खैरियत से होंगे। तो जैसा कि मैंने आपको पहले वीडियो में बताया था, Audi A4 उसका वाटर पम्प हम रिप्लेस करने जा रहे हैं। तो उस बारे में मैंने आपको वीडियो बना के पहले एक अपलोड की। तो ये हमने इसका वाटर पम्प खुला किया, सही है। ये वाटर पम्प जो है ना, ये इधर से लीक है। ये देखें, इधर से ये पूरा वाटर पम्प लीक है। हमने इसको ओपन किया, सही है। इसका ये रिंग भी ख़राब था, सही है। उसके बाद ये दोनों रिंग ख़राब था। इधर से भी ये अडाप्टर से भी लीक हो रहा था ऑयल, सॉरी पानी। ये इधर से ये देखें, ये ऑयल पानी बहुत ज़्यादा लीक हो रहा था। इधर से जॉइंट जो है ना, इधर से भी लीक कर रहा था, ये इधर से भी लीक कर रहा था। तो ये Audi का वाटर पंप है जो हमने खुला किया। ये इसका अडाप्टर भी ख़राब है, अडाप्टर वैसे टूट गया खोलने के टाइम। अब हम इसको नया लगाएंगे। ये भी लीक है, ये पाइप जो है ना, ऊपर वाला हाउस पाइप, ये भी लीक है। तो ये हमने इसको ओपन किया। इसका प्रॉब्लम ये था, ये गाड़ी स्टार्ट करने के टाइम, थोड़ा सा चलने के टाइम ये गाड़ी जो है ना ओवर हीट हो रही थी, टेम्परेचर ऊपर जा रहा था। तो हमने इसका ये ओपन किया, ये देखिए, ये वाटर पूरा लीक कर रहा था इधर से। ये देख सकते हैं आप कितना पानी लीक कर रहा था, ये ड्रॉप हो रहा था पानी। कस्टमर का कहना था गाड़ी थोड़ा चलेगी तो हीट होगी। ये Audi A4 है। तो ये हमने इसका सामान नया मंगाया है। ये अडाप्टर है, ये टी है। ये जो इधर जो टी आती है ना, ये वो रिंग है, डबल इसमें रिंग होता है। एक ये अडाप्टर है L टाइप, एक ये अडाप्टर है। उसके बाद ये वाटर पंप है, ये देखें, ये वाटर पंप है। ये वाटर पंप हमने इसका नया लगाना है। ये देखें, बिल्कुल। उसके बाद ये उसका हाउस पाइप है, ये देखें, ये हाउस पाइप भी नया लगाएंगे। तो दोस्तों, मेरा वीडियो बनाने का मकसद है कि ताकि आप लोगों को थोड़ी सी जानकारी हो। उसके लिए सबसे पहले हमने पानी वाला टैंक को खोला किया। उसके बाद ये एयर क्लीनर का पाइप है वो खुला किया। उसके बाद हमने ये थ्रोटल बॉडी खुला की। ये ब्रैकेट है एक लगा होता है, ये खुला किया। और ये देखिए, ये टी जो है ना, ये भी चेंज करेंगे हम। ये अडाप्टर भी चेंज करेंगे। ये पाइप खुला करने के बाद ये बोतल खुला किया। बोतल में बहुत ज़्यादा कचरा था, इसको भी इंशाल्लाह साफ़ करेंगे। उसके बाद जो है ना, ये सारा कुछ खोलने के बाद ये देखिए, इस तरह वाटर पंप खोलते हैं और इसमें बेल्ट आता है। ये देखो, छोटा सा बेल्ट है, ये बेल्ट है, केन में लगा होता है। तो उस वजह से जो है ना, इसमें वाटर पंप इससे चलता है। ये देखिए, इसका टाइमिंग वगैरह कुछ नहीं होता है, बस ऐसे ही लगाना होता है। तो मेरे प्यारे दोस्तों, मेरा वीडियो बनाने का मकसद ये है ताकि आप लोगों को थोड़ी सी इसके बारे में जानकारी हो। कहीं भी खोलने का मौका मिले आप लोगों को तो आसानी से खोल सकेंगे। ये Audi A4 है। तो इसका हम जो है ना, ये रिप्लेस करने जा रहे हैं वाटर पंप। ओके। तो दोस्तों, अगर वीडियो प्यारी लगी हो, अच्छी लगी हो, तो शेयर वगैरह, लाइक वगैरह कर दिया करें। ओके। ये Audi A4, ये ऊपर जो है ना, ये कवर होता है, ये बेल्ट को जो है ना, ताकि बेल्ट में के अंदर कचरा वगैरह ना जाए। ये ब्रैकेट खुला करना पड़ता है, 2 हल्की के बोल्ट है, ठीक है। और ये ब्रैकेट इसके बोल्ट है, सही है। उसके बाद ये हल्की के बोल्ट है, ये देखो, ये थ्रोटल के। तो ये हमने खुला किए हैं। तो इंशाल्लाह हम फिट करेंगे। फिट करने के बाद इंशाल्लाह एक नेक्स्ट वीडियो बताएंगे। तो इसका पूरा काम जो है ना, करने के बाद हम इसको नया वीडियो में आपको बताएंगे। तो दोस्तों, मेरा वीडियो बनाने का मकसद ये है ताकि आप लोगों को थोड़ी सी जानकारी हो इसके बारे में।
तो प्लीज़ इसको शेयर वगैरह, लाइक वगैरह, सब्सक्राइबर भी कर दिया करें ताकि नई आने वाली वीडियो आप लोगों तक बआसानी पहुंच सके। ये हल्का हल्का सा ड्रॉप हो रहा था पानी, ये देख काफ़ी देर से, लेकिन कस्टमर का कहना था गाड़ी जो है ना हीट हो रही है चलने के टाइम। ये Audi A4 है। ये इसका सामान है नया। दोस्तों मेरी वीडियो कैसी लगी आप लोगों को? अगर अच्छी लगी हो तो लाइक वगैरह, शेयर वगैरह, सब्सक्राइबर वगैरह कर दिए ताकि नई आने वाली वीडियो आप लोगों तक बआसानी पहुंच सके। ये Audi A4, उसका वाटर पम्प इंशाल्लाह रिप्लेस करने जा रहे हैं।